तो हम सबको हिचकी कभी ना कभी परेशान करती ही है। तो हिचकी को तुरंत रोकने वाले स्टार्टअप को जानने से पहले आइए ये समझ लेते हैं कि हिचकी आती क्यों है। हिचकी आने का मेन कारण है हमारा अपना डायफ्राम। हमारे लंग्स के नीचे मसल से बनी एक प्लेट होती है जिससे हम डायफ्राम कहते हैं। यह डायफ्राम ऑक्सीजन लेने और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने में हमारी मदद करता है। जब भी यह डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट यानी कि कसता है तो हमारे लंग्स में एयर भरती है, और जब भी यह रिलैक्स करता है तो लंग्स की सारी हवा मुंह से बाहर निकल जाती है। डायफ्राम की इस मूवमेंट के लिए हमारा दिमाग उसको आदेश देता है। देखा गया है कि जब भी हमें हिचकी आती है तो हमारा दिमाग हमारे डायफ्राम को सिग्नल देता है एकदम से कसने का, जिससे हमारे गले के अंदर काफ़ी सारी एयर एकदम से चली जाती। जब हमारी बॉडी तेज़ी से बहुत सारी एयर अपने अंदर लेने की कोशिश करती है तो हमारे गले में मौजूद वोकल कॉर्ड तेज़ी से बंद हो जाती है और आवाज़ उन्हीं के एकदम से बंद होने की वजह से आती है। तो ये डायफ्राम हमारी ब्रीदिंग में मदद करता है, लेकिन ये हिचकी कैसे आती है? हमें ये तो पता है कि हिचकी आते समय हमारे अंदर क्या होता है, लेकिन हिचकी क्यों आती है वो अब तक एक रहस्य ही है। और आपको यह जान के हैरानी होगी कि पेट में होने वाले बच्चों को भी हिचकी आती है। और हिचकी रोकने के लिए आपने बहुत सारा पानी पीने से लेके सांस रोके रखने तक के बहुत सारे जुगाड़ आजमाए होंगे, लेकिन इसका 100% कारगर इलाज एक कंपनी ने निकाला है जिसका नाम है हिकअवे। हिकअवे जो एक स्ट्रॉ है जिससे आप जैसे ही पानी पीते हो तुरंत आपके लोअर डायफ्राम पर इनफ प्रेशर जनरेट करता है, और उसके साथ साथ आपके गले में मौजूद लिप शेप फ्लैग को एक्टिवेट करता है जिससे एपिग्लॉटिस कहते हैं। और कुछ ही सेकेंड्स में आपकी हिचकी बंद हो जाती है। They're gone. They're gone. My hiccups are gone. आप नीचे दिए गए लिंक से ये स्ट्रॉ बाय कर सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद।